इस बेयरिंग में आपका जो गियर बक्स मोटर होता है, मोटर का धुरा जाके रहता है। इसका देखिए, इसका बेयरिंग ढीला हुआ है, इसका बेयरिंग बिल्कुल डिफेक्ट है। इस बेयरिंग को हम रिप्लेस कर देंगे, इसलिए कि इसमें जाकर मोटर का धुरा बैठता है। तो हम इस बेयरिंग को रिप्लेस कर देंगे। इस बेयरिंग को निकाल लेंगे हम कूलर से 61, ये बेयरिंग नंबर है 6201 के कूलर से इसको हम फंसा के इसको बाहर निकाल लेंगे और इस बेयरिंग को रिप्लेस कर देंगे। होगा क्या, इससे जो मोटर का जो साउंड आ रहा है ना, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद हम इसको निकाल के बड़ी पिनियन को बाहर निकाल के बड़ी पिनियन को निकाल लेंगे, निकल जाएगा ये। देखिए ये निकल गया बाहर, इसको बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकाल के इसको इसमें उंगली डाल के चलाएंगे। अगर ये बिल्कुल स्मूथली चल रहा है, देखिए चल रहा है बिल्कुल स्मूथली, जिस पे एक्सल बैठता है, अगर ये स्मूथली चल रहा है और इसका डाटा सारा क्लियर है तो समझिएगा वो गियर बक्सा ओके है। उसके बाद ये क्राउन, बड़ा वाला क्राउन ठीक है। उसके बाद हम इसको देखेंगे जो छोटा गियर बक्सा है, अगर इसका भी डाटा ठीक है तो ये भी ठीक है। आपको करना क्या है, बस इसमें जितने बेयरिंग हैं, ये 6201 एक यहाँ पर बेयरिंग है और ये बेयरिंग जो है 6201 6201, इस तीनों बेयरिंग को चेंज कर देना है। और अगर ये बेयरिंग ठीक है तो इसको रहने देना है, इस तीनों बेयरिंग को रिप्लेस कर देना है। जब आप इस तीनों बेयरिंग को रिप्लेस कर देंगे तो आपका जो मोटर का साउंड है बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिर उसको हूबहू जैसे था ये इसको बैठा देना है। हाँ, बैठाते समय ध्यान देना है कि इसको नीचे रखना है, इसलिए कि इस पर जो बड़ी गरारी होती है, बड़ा पिनियन होता है, इसके माध्यम से चलता है। इसी को मोटर चलाता है अब, और ये इसको चलाता है और ये एक्सल को चलाता है जिससे पहिया नाचता है। इसको आपको ऐसे नीचे बैठा देना है, ठीक है। उसके बाद इस मोटर को हूबहू ऐसे सेट करके कस देना है। कस के फिर यहाँ पे चेक कर लेना है, यहाँ पर उंगली चलाए कहीं फंस तो नहीं रहा है। अगर फंस रहा है तो फिर इसको खोलिए, इसको सेटिंग कीजिए, बढ़िया से सेटिंग करके इसको बैठा देना है। आप सब हमारे वीडियो पे हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे भी मैं नया वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें और भी नई जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।